अब तक 6 प्रोजेक्ट मेरे सक्सेसफुल हो चुके हैं, 3 मार्केट में भी कर चुके हैं। इस बार मेरा कूलर और एयर कंडीशन की प्लानिंग इस बार है। नाउ आई एम डिजाइनिंग द न्यू इलेक्ट्रिक बाइक फर्स्ट टाइम इन इंडिया, बिकॉज देयर इज नो सच टाइप इलेक्ट्रिक बाइक इन इंडिया ऑल्सो, बिकॉज मेरी कंट्री में अभी तक सब लोग पेट्रोल की मार से जूझ रहे हैं और दिन पे दिन पेट्रोल बढ़ता जा रहा है और आने वाले समय में पेट्रोल का रिसोर्स ख़त्म होने वाला। तो सभी इंडस्ट्रीज़, सभी ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग इंडस्ट्रीज़ रिसर्च में जुटी हुई हैं इलेक्ट्रिक और सोलर प्रोजेक्ट्स पे। तो इसी को देखते हुए मैंने एक न्यू डिज़ाइन चेसिस किया है एक इलेक्ट्रिक बाइक का। फ्रॉम नेक्स्ट ईयर माई कंपनी OBA विल मैन्युफैक्चरिंग ऑफ दिस बाइक, और इस बाइक की 4 स्पेशल क्वालिटीज़ होंगी। पहली, सबसे पहले मोर देन 100 किलोमीटर्स पर आवर चलेगी, यानी 100 की स्पीड से मैं ज़्यादा कैलकुलेट कर रहा हूँ अभी तक अपने प्रोजेक्ट्स में। सबसे दूसरी चीज़, आई एम अपग्रेडिंग द न्यू टेक्नोलॉजी ऑफ BLDC विद लिथियम आयन, ओके। एंड थर्ड क्वालिटी ऑफ दिस बाइक कि इसमें पेट्रोल की कोई ज़रूरत नहीं होगी। आप एक बार रिचार्ज पर ही लगभग 70 किलोमीटर्स चल सकते हैं, ओके। नाउ अगर मेरा प्रोजेक्ट सक्सेसफुल रहा तो इट विल बी द बूम इन इंडिया, और मुझे सिर्फ आपका सपोर्ट चाहिए और दुआ चाहिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।